जरा, सबर करो। हेलो दोस्तों, फाइनली आज हम आपके सामने टाटा की कंट्रा गाड़ी लाए क्योंकि हमें इस गाड़ी की कमानियों को काम करना था। क्योंकि ये गाड़ी के सेंटर बोल्ट मुड़ चुके थे, जिसकी वजह से गाड़ी लाइन काट रही थी और कमानियाँ भी दम हार चुकी थी। अब हम लोगों ने कमानियों को खुलाने का काम चालू कर दिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने मिस्त्री को लगा दिया है ताकि जल्द से जल्द इस गाड़ी की कमानी की जाए। और यहाँ पर खोलने के बाद में मिस्त्री ने सभी पटों को अलग कर लिया है और उसी के बाद में हम लोगों ने कमाने को सेट करना चालू कर दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। ये बड़ी अच्छी बात कही आप।